दोस्तों ये पक्षी यहाँ पानी में गिर जाता है और पानी का काफ़ी तेज़ बहाव होने के कारण इस पक्षी को बाहर निकलने में भी दिक्कत हो रही थी। तभी एक नाव वाले की नज़र इस पक्षी पर पड़ती है और ये नाव वाला अपनी नाव लेके तुरंत उस पक्षी के पास जाता है और उस पक्षी को एक नेट में फंसाकर अपनी नाव पर रख लेता है और किनारे की ओर जाने लगता है। पर ना जाने इस पक्षी को क्या सूझता है, ये पक्षी दोबारा से पानी में कूद जाता है और किनारे की ओर जाने लगता है। यह आदमी हार नहीं मानता है और उसे नेट में फंसाकर दोबारा से अपनी नाव पर रख लेता है और उस पक्षी को किनारे की ओर ले जाने लगता है और यह आदमी आखिर में इस पक्षी को किनारे पे छोड़ ही देता है। दोस्तों इसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।